हेलो दोस्तों, कैसे हो। तो आज हम लोग लेके आए हैं मीवी फोर्ट S100 100 वोट साउंड बार। ये मुझे पड़ी है 4000 रुपये में। तो आज हम इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग और चेक करेंगे इसका साउंड। तो सबसे पहले ये आपको एक बॉक्स मिलेगा। बॉक्स के अंदर ऑक्स केबल और एक आपको अडेप्टर, वेलकम किट, वारंटी कार्ड, यूजर मैनुअल। एक आपको रिमोट मिलता है। इसमें आपको ऑन ऑफ बटन, मोड, वॉल्यूम अप डाउन, DT, HDMI, कोक, ऑक्स, USB। तो बैटरी मिलती है AAA की, जो कि काफी अच्छी बात है। इसमें आपको HDMI, कोक्स, ऑक्स, USB, अडेप्टर। ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है मीवी की। तो दोस्तों, आप जरूर बताना कमेंट करके कि आपको साउंड बार कैसा लगा। जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।